अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हमीदुल्ला ख़ान है। मैं डेरा इस्माइल ख़ान से ताल्लुक़ रखता हूँ। मैं डॉक्टर साहब के पास वहाँ से आया हूँ। मुझे काफ़ी अरसे से शोल्डर का, घुटनों का पेन था, थोड़ा सा कमर में भी काफ़ी वो था। इलाज मैंने बहुत कराए लेकिन नहीं ठीक हो रहा था। आज डॉक्टर साहब से मैंने सारा ट्रीटमेंट लिया है तो अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं बहुत कंफर्टेबल हूँ और अब मेरा पेन में भी काफ़ी रिलीफ़ है। इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि ये मेरा तकलीफ़ जो है मुकम्मल सेहतयाबी की तरफ जाएगी इंशाअल्लाह। थैंक यू वेरी मच।